नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ, कफ और खांसी का सफाया करने के विषय में, इसको जड़ से मिटाने के विषय में, वो भी सिर्फ 10 मिनटों में। सिर्फ 10 मिनट में कफ और खांसी से पाएं छुटकारा। दोस्तों, कफ और खांसी या बलगम जो खांसी या खांसने के साथ बाहर आता है, यह फायदेमंद और नुकसानदायक दोनों है। हमारे दैनिक सांस लेने क्रिया के समय जो गंदगी हमारे शरीर में जाती है उसे यह अपने से चिपका लेता है, जो सुबह के समय नहाते या मुंह धोते समय खांसने से बाहर निकल जाता है। इस तरह से ये हमारा फायदा करती है। अगर यह ज़्यादा हो जाती है तो सांस लेने में तकलीफ पैदा करती है और छाती भारी भारी लगती है। यहाँ पर यह नुकसान पहुँचाती है। ऐसे लगता है जैसे छाती पर कोई बोझ रखा हुआ है। दोस्तों, खांसी चाहे सूखी हो या तर या बलगम वाली, कुछ आयुर्वेदिक नुस्खे ऐसे हैं जो इसका बिल्कुल जड़ से सफाया कर सकते हैं, वो भी सिर्फ 10 मिनटों में। दोस्तों, आज हम आपके लिए क्रेजी इंडिया की तरफ से आज ऐसे ही नुस्खे लेकर आए हैं जो इस समस्या का जड़ से सफाया कर देंगे और आप आराम की सांस ले पाएंगे और कफ और खांसी को तो भूल ही जाएंगे। तो आइए जानते हैं दोस्तों कि आपको क्या क्या करना चाहिए इस और कफ और खांसी से छुटकारा पाने के लिए। पहले, हाइड्रेट रहें। सभी बीमारियों की तरह जल्दी ठीक होने के लिए हाइड्रेट रहना आवश्यक है। दिन भर में हर घंटे पानी पीकर अपने शरीर को बलगम बाहर निकालने में मदद करें। आप अपनी इनटेक को सप्लीमेंट करने के लिए जूस या चाय भी ले सकते हैं। इनसे भी आप अपने आप को हाइड्रेट रख सकते हैं। इसे भाप से बाहर निकालें। भाप आपके सीने, नाक और गले में बलगम को तोड़ने में मदद करती है, जिससे आप आसानी से इसे अपने शरीर से बाहर निकाल पाते हैं। एक बर्तन लें और उसमें पानी को उबालें। इसमें यूकलिप्टस के तेल की कुछ बूंदें मिलाएं। अपने चेहरे को बर्तन के ऊपर रखें और कुछ मिनटों तक भांप लें। इसके अतिरिक्त आप बलगम को तोड़ने के लिए गर्म स्नान भी कर सकते हैं। यह भी बलगम को सफाया करने के लिए सही है। गरारे करें। 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाएं और इस मिश्रण को 30 सेकंड के लिए इस मिश्रण से गरारे करें। एक दिन में कई बार यह कार्य करने से आपको अपने गले के पीछे और अपनी नाक में अटके बलगम को निकालने में बहुत अधिक मदद मिलती है दोस्तों, और खांसी गायब हो जाती है। दोस्तों, हर्बल चाय पिएं। गर्म चाय खिजे हुए गले को आराम पहुंचाने और तनाव कम करने के लिए एक सामान्य सहायता है। अपने मनपसंद हर्बल चाय के 1 कप को शहद के साथ बनाएं और धीरे धीरे सिप मार मार कर पिएं। गर्माहट आपके गले में बलगम को तोड़ने में मदद करेगी और पानी व शहद की नमी खिंच हुई अन्न प्रणाली को आराम देगी। अदरक, कैमोमाइल और नींबू की चाय बलगम से छुटकारा पाने के लिए विशेष रूप से बहुत अधिक उपयोगी औषधि है। नींबू और शहद का प्रयोग। आप कफ और खांसी से छुटकारा पाने के लिए नींबू और शहद का प्रयोग भी कर सकते हैं। यह भी आपको इस समस्या से छुटकारा दिला सकता है और वह भी बड़ी आसानी से। लगभग 2 चम्मच नींबू के रस और 1 चम्मच शहद को गर्म पानी के 1 कप में मिलाएं। इस मिश्रण से आपका गला साफ हो जाना चाहिए, क्योंकि नींबू बलगम को काटेगा और शहद आपके गले को आराम देगा, जिससे आप कफ और खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। हल्दी खाएं। यह प्राकृतिक एंटीसेप्टिक आपके शरीर में बलगम बनाने वाले बैक्टीरिया को मारता है।
आप जो कुछ भी पीते हैं उसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाएं या इसे 1 गिलास पानी के साथ पिएं। प्रतिदिन इस पदार्थ के कुछ छोटे चम्मच आपको बहुत जल्दी बलगम मुक्त कर देंगे दोस्तों। इसलिए आप हल्दी को अपनी बलगम को निकालने के लिए इस्तेमाल करें और इसका हर रोज़ सेवन करें। ज़्यादा अदरक खाएं। अदरक के प्राकृतिक जीवाणुरोधी गुणों की वजह से इसका सर्दियों में कोल्ड और साइनस के लक्षणों के उपचार के लिए इस्तेमाल किया गया है। अदरक के ऐसे गुणों के लिए ही इसको जाना जाता है और अदरक को घर का वैद्य भी कहा जाता है, क्योंकि बहुत सारी बीमारियों का सफाया अदरक के प्रयोग से किया जा सकता है। अदरक बलगम को तोड़ने में भी बहुत अधिक मददगार है। अगर आप इसके स्वाद को बर्दाश्त कर सकते हैं तो इसे कच्चा खाएं या हल्के कैंडिड फॉर्म में खाएं। आप अदरक को उबलते पानी में घिसकर एक चाय भी बना सकते हैं, जो आपके गले को बलगम मुक्त करने के लिए 2 गुना काम करती है और आपके गले को बलगम से मुक्त कर देती है, जिससे आपको कफ और खांसी में बहुत अधिक आराम मिलता है दोस्तों। लहसुन खाएं। अदरक की तरह लहसुन बहुत शक्तिशाली होता है और जीवाणुओं को मारने और आपके गले को बलगम मुक्त करने में बहुत अच्छा काम करता है। कच्चे लहसुन की कई कलियों को हर रोज खाएं और अपने खाने में भी इसे घिसें। अगर आप कर सकते हैं तो लहसुन को सुबह उठते ही खाएं, क्योंकि यह इस ढंग से अगर आप इसे खाएंगे तो बलगम से आपको बहुत ही जल्दी छुटकारा मिल जाएगा दोस्तों। अगर खांसी सूखी और तर खांसी है तब भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम, देसी खंड 100 ग्राम दोनों को बारीक पीसकर आपस में मिला लें और बराबर मात्रा में मिलाकर 14 पुड़ियाँ बना लें। सूखी खांसी में 125 ग्राम दूध के साथ 1 पुड़िया नित्य सोते समय लें और गीली खांसी में 125 ग्राम गर्म पानी के साथ 1 पुड़िया नित्य सोते समय लें। इससे आपको सूखी और तर खांसी में आराम मिल जाएगा दोस्तों। यह बिल्कुल समस्या आपकी खत्म हो जाएगी दोस्तों। अगर पुरानी खांसी है, जितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, इस उपाय से वह भी ठीक हो जाएगी। आप फिटकरी को पीसकर लोहे की कढ़ाई में या तवे पर रखकर आग पर चढ़ा दें, फूलकर पानी हो जाएगी। जब यह फिटकरी पानी होकर नीचे की तरफ से खुश्क होने लगे तब उसी समय आंच तनिक कम करके किसी छुरी आदि से उल्टा दें और फिर दोबारा आंच थोड़ी तेज करें ताकि इस तरफ भी नीचे से खुश्क होने लगे। फिर इस खुश्क फूली फिटकरी का चूर्ण बनाकर रख लें। इस तरह फिटकरी का कई रोगों में सफलतापूर्वक बिना किसी हानि के उपयोग किया जा सकता है। इससे पुरानी से पुरानी खांसी 2 सप्ताह के अंदर दूर हो जाएगी दोस्तों। साधारण दमा भी दूर हो जाता है। गर्मियों की खांसी के लिए यह बहुत ही विशेष उपाय है दोस्तों। आप इसको अपनाकर अपनी कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो उससे छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों। अगर आप भी कफ या खांसी से परेशान हैं तो आप इन नुस्खों को आजमाकर मिनटों में अपनी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं और आराम की ज़िंदगी जी सकते हैं और बहुत सारी बीमारियों से इसके अलावा भी बच सकते हैं। यह औषधियाँ आपको इसके अलावा भी बहुत सारी बीमारियों में आपका साथ देती हैं, आपको उनसे बचाते हैं दोस्तों। आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी मेरे भाई इस जानकारी को जानकर अपने लिए फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो बलगम, कफ और खांसी का 10 मिनटों में सफाया। सिर्फ 10 मिनट में कफ और खांसी से पाएं छुटकारा इस अचूक औषधि से। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें।
इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल क्रेजी इंडिया को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।